ସ୍ୱାଇଁ କ୍ଲାସେସରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନମସ୍କାର। ତେବେ ଡେରି କାହିଁକି, ଆସନ୍ତୁ ବିଳମ୍ବ ନକରି ଯିବା ଆଜି ଆମର ଏଇ ବିଷୟବସ୍ତୁକୁ। ପଣିକିଆ, ଆମେ ପିଲାବେଳୁ ପଣିକିଆ ପଢ଼ିଛେ, ସମସ୍ତେ ଆମେ ପଢ଼ିଛେ, କିନ୍ତୁ ସେଇଟା ଯଦି ଆମେ କିଛି ଦିନ ଅଭ୍ୟାସ ନ କରିବା ତାହେଲେ ଆମେ ଭୁଲିଯିବା। ପଣିକିଆ ସମସ୍ତଙ୍କର ଆବଶ୍ୟକ, ଛାତ୍ର ହେଲେ ତ ପଣିକିଆ ନହେଲେ ହେବନି, କିନ୍ତୁ ପାଠପଢ଼ା ପରେ ମଧ୍ୟ ସେ ଅଫିସ୍ ହେଉ କିମ୍ବା ଯେକୌଣସି କର୍ମକ୍ଷେତ୍ର ହେଉ ପଣିକିଆର ଆବଶ୍ୟକ ସବୁଠି ରହିଛି। ତ ଆମେ ଦେଖିବା ପଣିକିଆ କେମିତି ବିନା ନଘୋଷିକିରି ଏବଂ ବିନା କାଗଜ କଲମରେ ଆମେ ପଣିକିଆ ବାହାର କରିପାରିବା। ଆମେ ପିଲାବେଳେ ଏମିତି ପଣିକିଆ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ବହୁତ ଘୋଷିବାକୁ ପଡ଼ୁଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିସାରିଲା ପରେ ଆଉ ପଣିକିଆ ଘୋଷିବାକୁ ପଡ଼ିବନି, ପଣିକିଆ ମୁହେଁ ମୁହେଁ ବାହାରି ପଡ଼ିବ। ଚାଲ ତେବେ ଆରମ୍ଭ କରିବା ଆମର ପଣିକିଆ। ଆଚ୍ଛା, ବର୍ତ୍ତମାନ କହିଲ ସାତ ନୂଆ କେତେ ବା ସାତ ଗୁଣନ ନଅ କେତେ, ଆମେ ଭୁଲି ଯାଇଛେ ନା, ପଢ଼ିଥିଲେ ପିଲାମାନେ ବି ମନେ ରଖିନଥିବେ। ତ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିସାରିଲା ପରେ ଆଉ ଆମକୁ ସେପରି କିଛି ଅସୁବିଧା ହେବ ନାହିଁ, ପଣିକିଆ ମୁହେଁ ମୁହେଁ ଆସିଯିବ। ସାତ ନୂଆ ବର୍ତ୍ତମାନ 63, କିଛି ଗୁଣିବାକୁ ପଡ଼ିଲା କି, ପଣିକିଆ ମଗେଇବାକୁ ପଡ଼ିଲା କି, ସାତ କେ ସାତ, ସାତ ଦୁଗୁଣେ 14, ସାତ ତିରି 21, ସେମିତି କିଛି କରିବାକୁ ପଡ଼ିଲାନି। ତ ଆସ ଏ ଟେକ୍ନିକ୍ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା, ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଦେଖନ୍ତୁ, ଦେଖିଲେ ଜାଣିପାରିବେ କେତେ ଟ୍ରିକ୍ସ ସବୁ ରହିଛି। ଏବେ ଆରମ୍ଭ କରିବା ଆମେ ଏକକ ପଣିକିଆରୁ। ଆମର ପଣିକିଆର ମୂଳ କ'ଣ ଆମକୁ ଜାଣିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ତାହେଲେ ଆମେ ତା'ର ଟ୍ରିକ୍ସ ମନେ ରଖିପାରିବା। ତ ଏକକ ପଣିକିଆରୁ ଆମେ ଆରମ୍ଭ କରି ଦେଖିବା, ଏକ କେ ଏକ ବା ଏକ ଗୁଣନ ଏକ, ତା'ମାନେ ଏକକୁ ଏକ ଥର ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଭାରତର ଜାତୀୟ ଫଳ ହେଉଛି ଆମ୍ବ, ଆମେ ତାକୁ ନେଇ ଆମେ ପଣିକିଆ ଆରମ୍ଭ କରିବା। ତ ଭାରତର ଜାତୀୟ ଫଳ ଆମ୍ବକୁ ଆମେ ଥରୁଟିଏ ନେଲେ, ତ ଏକ କେ ଏକ, ଏକ ଗୁଣନ ଦୁଇ ବା ଏକ ଦୁଗୁଣେ କେତେ, ତା'ମାନେ ଏକକୁ ଦୁଇ ଗୁଣ ବା ଆମେ ଦୁଇ ଥର ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ ବା ଆମେ ଦୁଇ ଥର ମିଶାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ। ସେହିଭଳି ଏକ ତିରି ବା ଏକ ଗୁଣନ ତିନି କେତେ, ଆମକୁ ଏକ ଗୁଣନ ତିନି ମାନେ ଏକକୁ ତିନି ଥର ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ, ତିନି ଥର ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ ମାନେ ଆମେ ତାକୁ ତିନି ଥର ମିଶାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତ ଏବେ ଦେଖିବା ଏକ ଗୁଣନ ସାତ ସମାନ କେତେ। ତ ଏକ ଗୁଣନ ସାତରେ ଆମେ ଏକକୁ ସାତ ଥର ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ, ତା ମାନେ ଏକ ଗୁଣନ ସାତ ମାନେ ଏକକୁ ସାତ ଥର ଆମକୁ ମିଶାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତ ଏମିତି ଆମେ ଏକ କେ ଏକରୁ ଏକ ପଞ୍ଚା ଆମେ ପାଞ୍ଚ ବୋଲି ଜାଣିପାରିଲେ। ସେହିଭଳି ଏକ ଶୁହରୁ ଏକ ଦଶା ଦଶ ଆମେ ଜାଣିପାରିଲେ। ତ ଇଏ ହେଲା ଆମ ଏକକ ପଣିକିଆର ଟେବୁଲ। ଏବେ ଆମେ ଦେଖିବା ଦୁଇକ ପଣିକିଆ ବିଷୟରେ। ତ ଦୁଇ କେ ବା ଦୁଇ ଗୁଣନ ଏକ ସମାନ କେତେ, ତା ମାନେ ଦୁଇକୁ ଆମକୁ ଥରେ ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଦୁଇ ଗୁଣନ ଦୁଇ ବା ଦୁଇ ଦୁଗୁଣେ କେତେ, ତା ମାନେ ଦୁଇକି ଆମକୁ ଦୁଇ ଥର ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ ବା ଦୁଇକି ଆମେ ଦୁଇ ଥର ମିଶାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ। ସେହିଭଳି ଦୁଇ ଗୁଣନ ତିନି ସମାନ କେତେ, ତା ମାନେ ଦୁଇକୁ ଆମକୁ ତିନି ଥର ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ ବା ଦୁଇକୁ ଆମକୁ ତିନି ଥର ମିଶାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ, ତା ମାନେ ଆମେ ଗୁଣନକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ମିଶାଣରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ କଲେ ତ ଆମକୁ ସହଜ ହେବ।
तो आमर दुई क टेबुल दुई क पणिकिया रो दुई के दुई रु दुई पंचा दस आम जापरले से भाई दुई शुह बार रु दुई दशा कोड़े आम जापरले आमर ये रहा दुई क पणिकिया रो टेबुल एबे देखिबा तीन क पणिकिया रे गोटे उदाहरण नबा तीन दुगुणे केते तो तीन की दी थर नबा बा तीन की दी थर मिसेई दबा तो आमर हला छ से भली तीन तीरी केते बा तीन गुणन तीन केते आमे तीन की तीन थर नबा को पड़िबो बा तीन की तीन थर मिसेईबा को पड़िबो ता हला नौ तो एबे आमे देखिबा तीन के तीन एवं तीन पंचा पंदर आम से ही मिशाण करी आमे बा जोग प्रक्रिय आमे गुणन को जानी पारिले से भाई देखिबा तीन शुह अठर रु तीन दशा तीस तो ये हला आम तीन क पणिकिया रो टेबुल एबे आमे गोटे उदाहरण नबा चार क पणिकिया रो तो चार तीरी ता माने केते ना चार की आमको तीन थर नबाक पड़ो धर गोटे बॉक्स रे चारोटी फूल अच्छी से भाया तीन थर नबाक पड़ो बामको तीन थर मिसेवा पड़ो तो यही आम चार पणिकिया भी आम बाहर कर फल जमी चार के चार रु आरंभ कर चार पंचा कोड़े चार पंचा कोड़े मान चार की आम पांच थर मिसेवा से भाई चार शुह चबीस रु चार दशा चालीस आम बाहर कर दे पार ये रहा चार पणिकिया टेबुल एबे पांच को पणिकिया गोटे उदाहरण नबा तो पांच पंचा केते ता माने आम पांच को पांच थर नबाक पड़ो ता माने पांच को आमको पांच थर मिसेवा पड़ो है पचीस तो से भाई आम पाई जे पांच के पांच पांच पंचा पचीस एवं पांच शुह तीस रु पांच दशा पचास तो ये रहा आम पांच क पणिकिया टेबुल से भाई जोग प्रक्रिय आम छणिकिया छणिकिया टेबुल आम बाहर कर दे पार से भाई सातक पणिकिया से भाई आठक पणिकिया टेबुल आम बाहर कर दे पार बिना मन न रखिकी केवल जोग प्रक्रिया मध्यम मिशाण मध्यम अच्छा एबे आम जाणीगले जे किभली आम पणिकियार सूत्र आम पाइले एवं आम जेकोसी पणिकिया जेकोसी गुणन आम पाई बिना कागज कलम तेब आस आम परीक्षा कर देखा जे आम से कमी कले गोटे उदाहरण नहींक्र जा बर्तमान आठ नुआ के बट आठ गुणन न के आठ नुआ के पायापाई बर्तमान आमको आठ को नौ थर मिसेवा पड़ो नौ थर मिसेवा तो आमर कागज कलम नईपरि तेणुक आम आउ गोटे ट्रिक बा सूत्र एटी प्रयोग करवा जो थे आठ नुआ सात नुआ छ नुआ जोटा कि नौ थर मिसेवा पड़ू से देखिपर ये आम देखा जे आठ नुआ के नौ हूँ दस रख ताल आठ दशा आमर हूँ सहज आठ दशा अशी ताल आठ नुह के आठ दशारे आम आठ को दस थर मिसेचे तो आठ नुहरे आठ को नौ थर मिसेवा पड़ो एणु आम कौन करवा आठ दशा जो दस थर मिसी से थरुटे आठ माइनस करदे वियोग करदे तो दस थर रु थे कमीगले मैंने आम दस थर आठ को नवा एवं थे आठ को कमईदे तो आमर नौ थर होगा तो आमर फल है बास्तरी अशी रु आम थे आठ कमईदे गोटे आठ कमईदे तो यही आम आठ के नौ थर मिसेवानी बर दस थर नहीं गोटे थर कमईदे तो अशी
विजुक्त आठ समान बास्तरी तो आठ नुह यह आमर बाहर तो जतक पणिकिया गुणन न आमर यह बाहर कर दे पार तो अशी रु आमर आठ कले बास्तरी एबे देखिबा आठ नुह आउ गोटे प्रकार बाहर करवा आउ गोटे ट्रिक्स नहींक्र आम बर्तमान जो नौ अच्छी नौ को आम दस विजुक्त एक आम दस थर नवा थे माइनस करवा थे वियोग करवा तो आमर दस थर ने अशी थे वियोग कले आठ वियोग कले आमर है बास्तर तो आमर यहीपर भी फल बाहरी पार्ला तो आठ नुह बर्तमान आउ गोटे प्रकार बाहर करवा आठ नुह बास्तरी बर्तमान आम नौ थर नवाक पड़ुचे आठ को आठ को आम जब नौ थर नवा आम दि थर कर नहीं पार आठ को पांच थर थर नहीं पार एवं आउ थे चारि थर कर थे पांच थर आउ थे चारि थर तो आठ को पांच थर ने चालीस एवं आठ को चारि थर ने बतीस तो है चालीस आउ बतीस है बास्तरी तो आम आठ नुआ पाईगले तो तेणुक आठ नुआ हेले चिंता करार कि नहीं आठ दस रु आम पाई ना यही न आठ नुआ मान आठ को नौ थर तो आम थर थर कर पांच थर एवं चारि थर तो यहाँ है गुणन बंटन नियम जोग प्रक्रिय गुणन बंटन नियम एबे आस देखा आठ गुणन आठ आम सिना आठ नुआ जाणीगले दस रु थे कमईदे दस थर नहीं आठ गुण आठ रे आम कौन करवा आस देखा आम जान लें आठ गुणन दस अशी मान ए आठ को आम दस थर नहींचे आठ गुण आठ आम आठ थर नवा ता मान आम दस थर नहीं दि थर आठ आम वियोग करदे दस थर नवा दि थर वियोग तो दि थर वियोग कले अशी रु थे आठ वियोग कले बास्तरी एवं बास्तरी रु आउ थे आठ वियोग कले चौसठ तो आमर गुणन आठ जेकोसी संख्यार गुणन आठ ये प्रयोग हो पार एवं आमको आठ थर मिसेवाक पड़बन तो ये है ट्रिक आम आठ थर थर कि फेर फेड़ अपेक्षा वियोग अपेक्षा आम एका थर के आठ रि थर षोह आठ रुई गुण षोह भी आम वियोग कर फल चौसठ पाई आम थर थर कि वियोग कले चल आम एका थर के वियोग कले भी चल आस देखा आठ गुणन आठ आउ किपर हो पार आमर बर्तमान जो आठ आठ को आम दस विजुक्त दुई कर लिखिपर ता मैंने आम दस थर ने दि थर वियोग कले एबे देखिबा आठ गुणन आठ आउ किपर हो पार आमको पणिकिया मन रखा पड़बन आम जाचे आठ थर मान आम प्रथम चारि थर नहीं पार द्वितीय थर आउ चारि थर नहीं पार मैंने आठ को आम दि थर कर प्रथम चारि चारिटा आउ थे चारि थर तेल आठ को चारि थर ने बतीस द्वितीय थर भी से चारि थर ने बतीस तो बतीस बतीस चौसठ तो ये भी गोटे प्रकार सूत्र जहाँ को जोटा पसंद लगे आम जार जोटा पसंद रहा मन रहा आम से प्रकार कर आठ गुणन आठ को आउ कई प्रकार करें बर्तमान आठ थर को पांच थर आन थर कर नहीं हम प्रथम आठ को पांच थर नवा एवं तापर तीन थर ना तो आठ पंचान चालीस अति सहज एवं आठ तीरी चबीश यहाँ सहज आठ के आठ आठ दुगुणे षोह आठ तीरी चबीश यहीटा मन रखी हम तो सहीटा दीटा एक मिसेदे आमर है चौसठ तेल ए प्रकार भी आम कौन सी संख्यार आठ गुण आम पाई चल ये रहा आठक नौ गुण एवं आठ गुण फल आम दस रु पाई एवं देखा आठ सुह केमती हो पारे आठ गुणन छ आठ सुह तेल आर पखापाखी संख्या हूँ पाँच जोटा कि आमर मन रखा सहज आठ दशा अशी आम जाचे एवं आठ पंचान तार अधा चालीस यहीटा सहजरे मन रुहे तो आम आठ सुहठी कौन करवा आठ सुह मान
आठ पंचाठू आठ आउ थरे अधिक मिसिची थरे अधिक मिसिला तेणुक आम कौन करवा ना आठ पंचा चालीस से आठ थरे मिसई दबा तो आमर आठ शह अड़चाश बाहरी पड़ा से आठ सत्ता आठ सत्ता आम किपर पाइबा आम जाने पखापाखी संख्या हूँ पाँच तो आठ पंचा चालीस तो आठ सत्ता कौन हम ना आठ पंचा पांच थर आठ जा दीथर नवा तो आठ सत्ता आमर बाहरी पड़ा ता माने आठ पंचा चालीस आम आठ थरे मिसेले अड़चाश एवं ता सहित आउ थे आठ मिसेल है छपन बा आम जो दीथर मिसेवा थर थर कर न मिसेकर आम एका थर के जोड़ाए आठ बा षोह आठ दी गुण षोह मिसेदे आमर भी छपन बाहरी पड़ला तो आठ सत्ता आम एपरी बाहर कर आठ पंचर तो आमर गणित कौन सी कागज दरकार ना कलम रखा दरकार ना कि मन रखा दरकार ना तो ये रहा नौक पणिकियार टेबुल ये रहा नौ के नौ नौ पंचा पैंचाश एब नौ चौ के देखा जेकोसी से संख्या हो मुझे तो ये उदाहरण दे नौ चौ बर्तमान आम आठ चौ भी बाहर कर फल सात चौ के बाहर कर नौ चौ के तो नौ चौ माने आम जान लें तार पखापाखी संख्या हूँ नौ पंचा पैंचाश जोटा आमर मन अच्छे तो आम कौन कर नौ चौ माने नौटा चारि थर नि आम कि नहींचे पांच थर तेणुक थे गोटे थर न कम नहींचे तेणुक आम थे न को माइनस वियोग करवा तो आमर पैंचाश रु न थे कमीगले आमर है छत्तीस ता माने नौ चौ भी आम पाईले नौ पंचर एब नौ षोह चौवन रु नौ दशा नबे आम ये देखिले बर्तमान प्रश्न हूँ नौ अष्टा केते आम जाचे नौ दशा हूँ नबे ए नौ अष्टा नौ को आम आठ थर नहींचे माने नौ दशा जो दस थर नहींचे से दी थर कम ताले दी थर कम नौ माने नौर दुई गुण अठर कम ता माने नौ अष्टा है बास्तरी नबे रु अठर कम योटे उपाय अच्छे ना आउ कि आम देखा बर्तमान जदि नौ अष्टा आमर मन ना तो नौ चौ मन अच्छी कि कारण नौ चौ जदि मन अच्छी नौ अष्टा हूँ नौ चौर दी गुण अच्छा नौ चौ धर आमर मन ना तो आमर नौ दुगुणे मन अच्छी कि कारण नौ दुगुणे जहाँ नौ चौ तार दी गुण जदि नौ दुगुणे आम मन अच्छे अठर ताल नौ चौ है छतीस अठर दी गुण जदि नौ चौ छतीस आम मन अच्छी ताल नौ अष्टा के हम ना नौ चौ छतीस दी गुण है आमर बास्तरी ताने आम जान लें आमर नौ अष्टा आम यहीपर भाव भी करदेपर जदि नौर नौ चौ जदि मन अच्छी है ना नौ दुगुणे भी जदि मन अच्छी नौर दुगुणे ताले नौ चौ भी जना पड़ीजिवो एवं नौ अष्टा भी जना पड़ीजिवो एबे आमे देखिबा नौ को पणिकिया रे गोटे मजादार विषय अच्छी तादर गोटे ट्रिक अच्छी ए ट्रिक हूँ संपूर्ण अलग नौ को पणिकिया रे आमे देखिले नौ के नौ नौ दुगुणे अठर नौ तीस सतैश एवं से भि नौ नुआ एकाशी आम जोड़िए जिनस देखिले जी जो गुण फल दशक घरे ये जदि गोटे संख्या नौ माने नौ एकक घरे अच्छी शून दशक घरे अच्छी से भि आठ एकक घरे अच्छी एवं एक दशक घरे अच्छी तो आम देखा दशक घरे संख्याटी क्रमान्वय जीरो रु एक दुई तीन यही नौ पर्यंत अच्छी शून रु नौ पर्यंत ताने जो नौ दशा से दशक घरे नौ अच्छी एक कम से भि नौ नुआ ताल दशक घरे एक कम रहा नौ अष्टा जदि यहाँ आठ ताल तार दशक घरे गोटे कम ताने गुणन जदि एक रु दस ताल दशक घरे शून रु नौ गोटे गोटे कम ये गोटे रहा सूत्र आउ गोटे अच्छी जे एकक घरे
नौ शून पर्यंत अछि। ताले दशक घरे शून रु न एवं एकक घरे नौ शून, ताले आमर आ पणिकिया मन रखा पड़बनि। आम जदि शून रु न एवं नौ शून लिखिद आमर सब जना पड़ किंतु आप भी कागज कलम दरकार। तेणुक आम कौन करवा आम जान लेजे जो धर नौ अष्टा से दशक घरे सात अच्छी। तेणुक आम प्रथम लिखिद जदि आमर दरकार नौ अष्टा के आम प्रथम दशक घरे सात लिखिद। तापर कौन लिखा ना आम देखिले गोटे जिनस जे दशक घर एवं एकक घर संख्या मिसले नौ हो इटि देख शून न न एक आठ न दुई सात न से भाई छन न सात दुई न ताने जदि आमर दशक घरे सात तो एकक घरे से नौ यही संख्याटी वियोग कले से आसबरी तो आमर नौ अष्टा है बास्तरी। से भाई आउ गोटे उदाहरण नवा तो नौ नुआ के तो नौ नुआ जदि नौ गुणा हो ताले ता दशक घरे एक कम रहिबो आठ एवं एकक घरे रहिबो जेतु आठ अच्छी आउ नौ अवशिष्ट बळिबो एक ताले नौ नुआ हला एकाशी। तो एटा हला नौ को पणिकियार फंडा बा सूत्र। पणिकियार संपूर्ण एक रु कोड़े पणिकियार संपूर्ण बरणी एटि दिहाइछि जेपरिकि आमे जदि ऊपर जीवा एक रु कोड़े लिखाई सी हूँ टेबुल एकक टेबुल दुईक पणिकिया तीनक पणिकिया चारिक पणिकिया तले हूँ जो एक रु दस पर्यंत अच्छी एक दुई तीन चार कर दस पर्यंत से गुण। धर आमर दस पंचा पचास ऊपर दस अच्छी साइड्रे पांच अच्छी एवं ऊपर खसी आसा से लाइन में आम पल पचास तो आम जाणीगले। धर पंदर पंचा के तो पंदर तलकू पांच लाइन तलकू पल आम देखा पंचस्तरी तो आम से देखले अठर पंचा के अठर तलू पल पांच लाइन की लिखाई नबे तो ये बहुत कामेरे आसीबो आखु पिला माने रखिपारती समस्ते रखिपर तार स्क्रीनशॉट नहीं रखिपारे जिते बड़े दरकार हे संगे संगे खोलिक देखिपर। आज पाई एतिकी भिडियोटी केमिति लागिला कमेंट सेक्शन रे कमेंट करी जणाइबा को अनुरोध जहाँ फलरे कि आमे आसंता भिडियो गुड़ी को आहुरी सुंदर और शिक्षणीय करी पारिबु। भिडियो भल लागिले लाइक करिबा को केबे भी भूलिबे नहीं। कथारे कहंती पैसा बांटिले सरे ज्ञान बांटिले बढ़े। एई भिडियो को अधिकरु अधिक शेयर करंतु केउठी ना केउठी किए ना किए उपकृत तो होई परिवे एवं शेयर करने को कौन सी पैसा भी पड़े ना यहाँ संपूर्ण मागणा इट्स टोटाली फ्री। जदि आपण आमर चैनल को सब्सक्राइब करना तेबे आमर चैनल को सब्सक्राइब करनी जहाँ फल यही अनेक शिक्षणीय वीडियो आपण पाई। जदि आपण चैनल को नुआ कर आसी तेबे तले दिया जाइथिबा नोटिफिकेशन बेल आइकन को क्लिक करनी जहाँ फल नूतन वीडियो अपलोड होगा संगे संगे आपण तहार नोटिफिकेशन पाई। छात्र मानक खुशी खबर अधिकरु अधिक एजुकेशनल वीडियो पाया आपण आमर वेबसाइट www.swainclasses.com को विजिट करें। स्वाइन क्लासेस ओडिया एवं इंग्लीश मीडियम समस्त श्रेणीर गणित एवं विज्ञान पाई सुलभ मूल्य ऑनलाइन क्लासेस आरंभ करी वर्तमान किंतु षष्ठ एवं सप्तम गणित एवं विज्ञान उपलब्ध अच्छी खूब शीघ्र अन्य श्रेणी पाई मध्य उपलब्ध हो। www.swainclasses.com रे साइट रे आपण माने डिटेल तथ्य पाई परिवे। मन रखंतु swainclasses.com।